हेलो दोस्तों, जो भी स्टूडेंट्स दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एग्जाम 2022 में सिलेक्टेड हैं, दोस्तों आप सभी को पता होगा कि अभी आपका अक्टूबर के अंदर टाइपिंग टेस्ट होना है और उसकी जो डेट है वो 17, 18 और 19 अक्टूबर है। और अभी अभी दिल्ली पुलिस की तरफ से एक अपडेट आई है, एक नोटिस सामने आया है जिसके अंदर उन्होंने बताया है कि जो एग्ज़ाम आपका होना है टाइपिंग टेस्ट, उससे संबंधित जो एडमिट कार्ड हैं वो दिल्ली पुलिस ने जारी कर दिए गए हैं। और इसके लिए उन्होंने प्रॉपर वेबसाइट का लिंक दिया है, वहाँ पे जाके आप अपना एडमिट कार्ड स्टेटस है वो चेक कर सकते हो और एडमिट कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हो। http://dillipoliceonline.in/HCDP2022 इस लिंक पे जाके आप अपना एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट हैं उनको टाइपिंग देनी है और जिनका टाइपिंग ही बचा हुआ है, अभी बाकी सारे स्टेजेस कंप्लीट हो चुके हैं, तो दोस्तों आप जाके अपना एडमिट कार्ड स्टेटस है वो